friends, welcome to my kitchen, the J Kitchen. Today I am going to share with you Thai raw papaya salad. Traditionally it is made with fish oil and shrimps, but today I am going to share with you a vegetarian version of it. बनाने से पहले request, please like, share, comment and subscribe to my channel. Hit the bell icon so that whenever I upload any new videos, you can get the notification. तो चलिए बनाते हैं Thai raw papaya salad. Let's check out the ingredients. देखिए, this is the raw papaya. इसको मैंने पील कर धोकर पील किया है. इसका स्किन निकाल कर मैंने पतले पतले स्लाइसेस में काट कर इस तरह से इसको स्ट्रिप्स में रखा है. सो यू नीड टू डू दिस एकदम इस तरह थिन स्ट्रिप्स में. द सेम थिंग वी डिड विद मैंगोज. मैंने मैंगो को भी धोकर पील कर इसके स्लाइसेस काटे हैं एंड उसके बाद ये इस तरह स्ट्रिप्स में काट कर रखा है. देन लेमन जूस 1 टीस्पून, ये हनी, गार्लिक, अदरक एंड लहसुन. दिस इज ग्रीन चिली. दिस इज लाइट सोया सॉस. दिस इज लेमन रिंड. नींबू को छीलकर ऊपर से निकाला है. दिस इज पीनट्स, रोस्टेड पीनट्स, टमेटो, कोरिएंडर लीव्स, धनिया पत्ता. ये है सेसमी ऑयल 1 टीस्पून एंड सॉल्ट टू टेस्ट. चलिए बनाते हैं. टू यूज़ मॉर्टर एंड पेसल. पहले हम ड्रेसिंग बनाते हैं. चिलीज, जिंजर, गार्लिक. इसको हम अच्छा सा तीनों को लेकर पॉन्ड करेंगे. देखिए, दिस इज डन. चलिए इसको हम बोल में ट्रांसफ़र करेंगे. इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है. ये जो पीनट्स हैं रोस्टेड, इसको भी हम थोड़ा सा पाउंड करेंगे. देखिए हमारा ग्राउंडनट, मूंगफली भी, पीनट्स भी पाउंड हो चुका है. नाउ वी आर गोइंग टू ऐड ऑल द अदर थिंग्स ऑफ आवर ड्रेसिंग व्हिच इज देयर. ये हनी, लेमन जूस, ये पीनट्स भी हम डाल देंगे इसमें. तो हम मिलाएंगे अच्छी तरह से. सेसमी ऑयल 1 टीस्पून, उसको अच्छी तरह से मिला लेंगे. थोड़ा सा नमक डालेंगे. वापस मिक्स इट वेल एंड आवर ड्रेसिंग इज रेडी. अब हम इसको मिलाएंगे आवर रॉ पपाया एंड मैंगो. खाने से पहले ही इसे मिलाना चाहिए वरना दिस विल बिकम सॉगी. सो जस्ट बिफोर सर्विंग यू कैन मेक दिस, add all this and then serve quickly or else it becomes very crunch नहीं रहेगा, it becomes soggy. देखिए इसको अच्छी तरह से मिला लिया मैंने. अब ये जो टमेटोज हैं उसको भी हम ऐड कर लेंगे and give it a good mix. This salad has all the flavors. खट्टा, मीठा, तीखा भी है. Some coriander and we are good to go. You can add basil also if you want. आप इसमें basil भी ऐड कर सकते हैं. Check out कितना जल्दी बन गया हमारा. In no time our salad is ready. So let's serve our salad. चलिए हम सर्व करेंगे. तरह we are going to keep it. इसको हम थोड़ा पीनट से गार्निश करेंगे. लेट्स थ्रो सम पीनट्स, थोड़ा सा कोरिएंडर, some green
color to it, and that's it. Check out, friends, our Thai raw papaya salad is ready. Please do try out this salad. Keep watching, keep cooking. Thank you.